Good morning. How are you all? Fine. Okay. So children, today we are going to study subject grammar of class 1. Okay. Yes. So now we are moving further with our last chapter in the grammar. Okay. ये तुम्हारा last chapter है. इसके बाद हमारा grammar का course खत्म हो जाएगा. देखो क्या है. Page 76. The present tense. What is the next? Chapter 22. The present tense. Present tense मतलब जो चीजें present में मतलब आज के दिन में होती है. ध्यान on is प्रेजेंट टेंस. देखो टेंसेज आर फॉर्म ऑफ वर्ब्स दैट टेल अस व्हेन द एक्शन टुक प्लेस. जो टेंसेज होते हैं वो हमको क्या बताते हैं कि एक्शन जो भी एक्शन हुई है वो कब और कौन से टाइम पे हुई है. अब देखो नेक्स्ट सेंटेंसेज विच शोज दैट एन एक्शन इज टेकिंग प्लेस नाउ और इन द प्रेजेंट आर सेड टू बी इन द प्रेजेंट टेंस. जो भी एक्शन अभी हो रही है या फिर आज के दिन में हो रही है उन सब चीजों को हम क्या बोलेंगे प्रेजेंट टेंस. We also use the present tense to talk about actions that are habits to state things that are always true. Means जो चीजें जो actions present में हो रही है या फिर habits. Habits mean जो चीजें हम daily करते हैं like sun rises in the east. Sun east में ही उगता है और daily उगता है. Okay, that is a habit और वो truth है universal truth है. तो that is known as a present tense. अब देखो fill in the blanks with the correct word. You can use a word more than once. अब यहाँ पे तुमको bracket दिए हुए तुमको feel करना है. देखो first क्या है I dash football. So what did you do with the football? You play, right? So क्या लिखेंगे हम I play football. Choose from the bracket. I play football. Then next क्या है second number देखो he dash cornflakes for breakfast. What did हम breakfast में वो क्या खा रहा है cornflakes खा रहा है ना. खाना means to eat. So he eats cornflakes for breakfast. He means singular तो उसके साथ हम eats use करेंगे. Okay, then है we dash pineapple cake. We like क्या लिखेंगे हम we like pineapple cake. अब देखो next क्या है they dash in the park. So what did they do in the park? They play in the park है ना. When you go to the park, you play with your friends. Yes or no? Yes, the boy dashed the piano. What did the boy do? Boy जो है वो piano बजा रहा है ना. So the boy played the piano. ठीक है. अब next क्या है? She dashed singing on the stage. So she likes singing on the stage. अब देखो seven number में तुमको क्या दिया है? Monkeys dash bananas. So what did the monkey do? Monkey eats bananas है ना. So seven number में लिखेंगे eat. अब एक number क्या है देखो the children dash ice cream. So children को क्या खाना अच्छा लगता है ice cream. Yes or no? Yes. You all like to eat the ice creams? Yes. So children eat ice creams. Okay. अब next देखो nine number में I dash muffins every day. Okay. So क्या लिखेंगे I eat muffins every day. Yes or no? अब last 10 number देखो क्या है she plays badminton. What did she do? She plays badminton. Okay, so I have explained you up till 10. Rest you will do yourself. अब देखो क्या है circle the correct present tense verb. तो क्या है we dash with our eyes. अब तुमको दो option दिए हैं see or sees. So क्या आएगा वी सी विद अवर आईज. हम किससे देख सकते हैं हमारी आईज से. सो वी सी विद अवर आईज. अब नेक्स्ट देखो क्या है ग्रीनी डैश अस टू द टेम्पल एवरी संडे. सो व्हाट डिड द ग्रीनी डू ग्रीनी टेक्स अस. ऐसे दिया है तुमको टेक और दूसरा है टेक्स है ना. सो ग्रीनी टेक्स अस एवरी डे टू द टेम्पल. यस. अब थर्ड नंबर देखो द चिल्ड्रेन मेक अ नॉइज लॉट ऑफ नॉइज. सो चिल्ड्रेन मेक अ लॉट ऑफ नॉइज. ओके. सो थर्ड नंबर में फोर थर्ड नंबर में मेक लिखा है उसको सर्कल करेंगे. अब फिफ्थ देखो क्रॉस द रोड ओनली एट जेब्रा क्रॉसिंग राइट. सो व्हाट वी हैव टू डू व्हेन द जेब्रा क्रॉसिंग कम्स वी हैव टू क्रॉस द रोड राइट. अब देखो क्या है फिफ्थ नंबर माई मदर डैश ग्रोसरी एट द मार्केट. So what did the mother do? Mother buys the grocery at the market. Okay. अब देखो सिक्स नंबर क्या है I live in Chennai. Okay, leave है और leaves है ऐसे दिया है तुमको leave leaves. Okay. So I live in Chennai.
ओके अब नेक्स्ट देखो सेकंड नंबर द शूज डैश वेरी वेल सो द शूज फिट्स वेरी वेल ओके एंड द एट नंबर द शूज फिट ओके फिट वाला जो है उसको सर्कल करें दे वॉक टू स्कूल एवरी डे सो इसमें वॉक्स वाला नहीं वॉक वाला सर्कल करें क्लियर आफ्टर दिस ओके अब नीचे जो है यूज द गिवन वर्ड्स तुमको वर्ड्स दिए हुए उससे सेंटेंसेस बनाए हुए सो दैट आई विल सेंड यू इन द पीडीएफ वर्क यू विल राइट इट ओके सो हियर वी हैव कंप्लीटेड पेज नंबर 78 इन आवर ग्रामर पोर्शन सो टुडे वी हैव कंप्लीटेड आवर ग्रामर वर्क बुक योर कोर्स इज ओवर फॉर दिस ओके सो वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर विद द रिवीजन ओके टिल दैट बाय बाय थैंक यू